ट्यूटोरियल की यूट्यूब चैनल में। आज हम टाउन गए थे तो मैं कुछ कलर लाई हूँ, आपको दिखा रही हूँ। हाँ। मैं बहुत ये देखिए कलर मेरा, आपको अच्छी लगी ना? आपको दिखा देती हूँ कौन कलर है। आ जाइए, देखिए ये है ग्रीन कलर और ये है ब्लू कलर और ये है और एक ग्रीन कलर और ये एक पिंक कलर और एक वाइट कलर, सफेद कलर है और ये ब्लैक कलर। ब्लैक है नहीं, ये येलो कलर है, गलती से हो गया, माफ कर देना। ये येलो कलर है, ये ऑरेंज कलर है, ये लाल कलर है और ये ब्लैक कलर है। ये थोड़ा काला है, देखिए ये ब्लैक कलर है और ये मटिया कलर है, ग्रे कलर है और ये ब्लू कलर है ये। और आपको अच्छी लगी ना? और यहाँ पर एक ब्रश दिया है, ऐसे करते हैं, देखिए ब्रश। अब ये आँख में लगाते मत सोचना, ये वही ऊपर लगाते हैं। बुक है। और मैं आपको नीम का भी कलर दिखा देती हूँ सामने। ये देखिए उसका एक पेंसिल दिया है और ये कलर है। ये देखिए ऐसे कुछ कर रख देती है। ये स्केच पेन कलर्स हैं, स्केच पेन कलर्स। पेंसिल कलर भी थोड़ी हैं, दिखा देती हूँ आपको। ठूस कर रख दिया है, खार हो जाते हैं ना, इसीलिए ऐसे कह रही हूँ। ये फटा भी है, ये डब्बा फट गया है। तो ये देखिए ये दोनों ग्रीन कलर है जो मैंने अभी आपको मेरी कलर पर दिखाया था। और ये ब्लू कलर है, मैंने जो आपको ये मतलब दिखाया, मतलब स्काई। और ये मटिया कलर है, आपको दिख रही होगी, मैं अच्छे से दिखाती हूँ। देखिए ये दोनों मटिया कलर है। हाँ। कहाँ? हम टाउन गए थे, मैं गुपचुप खाए, मेरे पापा, मम्मी, मैं, मेरी बहन। और मुझे बुखार आ रही थी, तो इसीलिए मैं ये वीडियो नहीं बना रही थी, तो आज बना रही हूँ, तो हंसी खुशी में देखो। हाँ, और ये थोड़ा छोटा कलर है, मतलब कि मोमबत्ती कलर, इसको मोमबत्ती कलर कहते हैं। एक को ऊपर कर दिया था, तो ये देखिए, तो मैं इसको टूट गया है। तो हारी हम सारे कलर को रख देते हैं, ठीक है? मैं अभी होमवर्क करूंगी। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और लाल बटन को टिक करना मत भूलना, और कमेंट और लाइक और शेयर जरूर कर देना। तो बाय बाय, गुड नाइट। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय और बाय बाय, गुड नाइट।